नमस्कार साथियों, जय जवान जय किसान। मैं संदीप सिंह, भारतीय किसान यूनियन राष्ट्रीय शक्ति का जिला अध्यक्ष युवा सीतापुर। आज हम लोग कमलापुर क्षेत्र की तरफ आए हैं। एक ग्राम पंचायत पड़ती है, बसंतपुर ग्राम पंचायत है, जिसका मजरा ये गांव गुल्लर ताली पड़ता है और ब्लॉक कसमंडा है, जिला सीतापुर। यहाँ की स्थिति आप देखिए जो है किस तरीके की है कि आज जो है आवास की योजनाएं कितने समय से चल रही हैं और प्रधान आप देख लीजिए, अगर वो हकीकत में अगर गांव और क्षेत्रों का अगर विकास करते हैं तो आज भैया इधर दिखा दीजिए, ये स्थिति इनके है, घरों की है, ये दे है और ये इधर ये भी घर बना हुआ है। ऐसे यहाँ पे कम से कम 50 घर हैं, लगभग 40 या 50 घर होंगे ऐसे, जिनके छत पर अभी भी छप्पर पड़ा हुआ है। और ये लोग बरसात में कैसे अपनी ये जो माताएं बहनें हैं, महिलाएं हैं, ये कैसे अपना जीवन यापन करती है, ये इन्हीं को पता है। आप देखते हैं आने वाले समय में जब चुनाव आते हैं तो इन्हीं का वोट ले करके और इन्हीं के पैसे से अपने परिवार को, अपने बच्चों को बेहतर तरीके से शिक्षा देते हैं, बेहतर तरीके से मकान बनाते हैं। और जब जांच का विषय आता है तो वही ब्लॉक के कर्मचारी और वही ब्लॉक के अधिकारी, जिले के अधिकारी, वो ऐसे भ्रष्ट होते जा रहे हैं जो यहाँ पर देखने नहीं आते हैं और इन लोगों की स्थिति कैसी है उनसे नहीं मतलब है। बस रंगीन पर्दों में जा कर के वो लोग सिर्फ पैसे का बंटवारा करते हैं और इनकी स्थिति पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं बता देना चाहता हूँ आज ये ब्लॉक जो है कसमंडा और जिला सीतापुर प्रशासन को, अगर जो जीरो पॉवर्टी वाला भी जो चल रहा है 14 तारीख को, उसको मालूम हुआ लास्ट डेट है, अभी तक इनका यहाँ पर कोई जांच की प्रक्रियाएं नहीं हुई हैं। इस वीडियो के माध्यम से बता देना चाहता हूँ, अगर जांच 2 दिन के अंदर यहाँ पर अगर नहीं होती है तो ये बच्चे और महिलाएं हम लोग सहित ब्लॉक पर जाएंगे। यहाँ से 500 कम से कम किसान यहाँ से लोग होंगे और अन्य क्षेत्रों से बुलाएंगे, क्योंकि ये समस्याएं लगातार हम लोगों की बनती हुई जा रही हैं और इस पर कोई ध्यान देने वाला नहीं है। हम लोग जा कर के ब्लॉक का घेराव करेंगे और वहीं पर वीडियो से हिसाब किताब मांगेंगे कि आपका जो ये पैसा आता है ब्लॉक पे जो है ग्राम पंचायतों का विकास करने के लिए, ये विकास कैसा हुआ है। और वहीं पर भूख हड़ताल हम लोग करेंगे जब तक हमारी लोगों की मांगे पूरी नहीं होंगी, क्योंकि जब तक हम लोग कदम पीछे नहीं हटाएंगे तब तक हमारे लोगों की जो मांगे हैं उस पर विचार करके, उस पर एक सामूहिक रूप से, उस पर लिखित में जब तक हमको आदेश नहीं मिलेगा, हम लोग वहां से हटने वाले लोग नहीं हैं। इस वीडियो के माध्यम से पुनः एक निवेदन करते हैं, इन महिलाओं की, इन बच्चों की, इन नौजवान साथियों की एक बार घर की स्थिति आप लोग देख लीजिए। निवेदन करता हूं आप लोगों से, इस वीडियो के माध्यम से तत्काल इसको संज्ञान में लीजिए, अन्यथा हम लोग बड़े आंदोलन के साथ ब्लॉक कसमंडा में हम लोग घेराव करेंगे और वहीं पर भूख हड़ताल करेंगे जब तक हमारे लोगों का निदान नहीं होगा। तो आप लोग एक बार बोलिए, जय जवान जय जवान। भारतीय किसान यूनियन राष्ट्र शक्ति जिंदाबाद। आदरणीय चौधरी उमाशंकर यादव जिंदाबाद। जय जवान।